सुबह करीब 4 बज रहे थे। अचानक बाहर से तेज आवाज आने लगी। कुछ समझ पाते तब तक पूरा कमरा पानी से भर गया। बाहर निकले तो देखा पानी लगातार बढ़ रहा था। बच्चों को कंधे पर उठाकर और परिवार के साथ जैसे तैसे बाहर निकले। पानी में घर का सारा सामान बह गया। 40 सालों में पहली बार ऐसा मंजर देखा है। ये कहानी किसी एक परिवार की नहीं है, बल्कि दिल्ली कालिंदी कुंज से नोएडा के डूबे क्षेत्र में रहने वाले हजारों लोगों की है। क्षेत्र में बने करीब 1000 फार्म हाउस बाढ़ के पानी में डूब गए हैं। दूसरे राज्यों से आए 2000 लोग इन्हीं फार्म हाउस में सालों से मजदूरी कर रहे थे, लेकिन हथनी कुंड से छोड़े गए पानी ने एक झटके में इनके पास ना तो सिर छिपाने की जगह है, ना ही घर गृहस्थी का कुछ सामान बचा है। अब शेल्टर होम इनका ठिकाना बना हुआ है। भूख लगने पर इनकी निगाह प्रशासन की गाड़ी पर टिकी रहती है कि कब वो आए और इनके खाने पीने का जुगाड़ हो।